मौसम बदलने की वजह से बहुत से बच्चे और बड़े लोग सर्दी, खांसी और जुकाम से परेशान हो गए हैं। ना तो उन्हें कोई असरदार उपाय मिल रहा है और ना ही रात को चैन की नींद। लेकिन अब घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहद आसान और असरदार आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खा। इसके लिए लेना है 2 लौंग। इन्हें चिमटे की मदद से गैस पर तब तक सेकें जब तक ये काले ना हो जाएं। फिर लें 2 छोटी इलायची, इन्हें भी उसी तरह हल्का जला लें। अब इन दोनों चीजों को अच्छे से पीस लें और पाउडर बना लें। अब इसमें मिलाएं 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद। सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करें और अब इस मिश्रण को दिन में 1 से 2 बार चाटें। ये नुस्खा न सिर्फ आपकी खांसी और जुकाम को जल्दी राहत देगा, बल्कि गले की खराश और सांस की तकलीफ में भी बहुत आराम देगा। तो इस कमाल के आयुर्वेदिक नुस्खे को जरूर आजमाएं और अगर अच्छा लगे तो हमें फॉलो करना ना भूलें।